वालेकुम दोस्तों, यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं अपनी वीडियो का ब्लॉग इधर से स्टार्ट कर रहा हूँ अपने इन परिंदों की तरफ से। अब यार देखो, कल मैंने खुद देखा ये कि आने करीब ये तीनों जोड़ हैं, ये अंडे अंडे देने वाले हैं। ये देखो माशाल्लाह से ये जो है ना, ये दोनों भी अपने अपने घोंसले पे बैठे हैं। और जो नीचे जोगी हैं ये भी बैठे हैं। जोगी जोगी जो है माशाल्लाह से ये भी बैठे हैं। ये गर्दन क्यों फुलाई खड़ी है ऐसे, है ना? अच्छा कोई होगा। पानी भी डाल दिया है, पानी दाना हमने डाल दिया है। और जब सबसे जो मैं कोशिश कर रहा हूँ इस जो कबूतर है इसके साथ कि मुझे ना कबूतरी मिल जाए। इस असल में कुछ ये है जो मेरा है ना, ये वाला जो मेरे जोगी कबूतर है इसके साथ में कबूतरी लेकर आऊँगा। फर्स्ट ब्रीडिंग इस कबूतरी से कराऊँगा और इससे कराऊँगा। और आप जो मेरे मोस्ट फेवरेट है ना, इनको मुगलिया टैप भी कहते हैं और इनको मुखी कबूतर भी कहते हैं। बड़े बेहद खूबसूरत कबूतर। ये तो हमारे लक अच्छी थी कि हम मंडी में गए और हमें ये जोड़ा मिल गया, वरना पिछली बार हमारे से ये साथ हुआ था कि जो ऊपर वाला नारा है ना, ये हमने अलग जगह से लिया था, वो अलग जगह से ली थी, लेकिन वो इनके दोनों की नस्लें अलग अलग हैं। तो माशाल्लाह मेरे कबूतर है माशाल्लाह से। अब चलते हैं अपने डव फैमिली के पास। डव फैमिली क्या पोजीशन है भाई? आज हम डव फैमिली को मैंने मेडिसिन वगैरह दी थी। अब डव फैमिली माशाल्लाह जज करिए। आपको एक चीज़ बता दूँ, ये जो बच्चा फिर रहा है ना वो वाला, ये बेटा इसका, समझ आ रही है? ये है ना वो उसका बेटा है, समझ आई? मादी है कि माशाल्लाह से ये सिस्टम है। आज जैकी हमारा जा रहा है, जैकी अपने घर को जा रहा है। इससे मैं नहीं रखूँगा। उसकी वजह यह है कि यार जैकी बड़ा परेशान हमें कर रहा है। खुली जगह पे गांव में छोड़ दूंगा, आज जैकी चला जाएगा। तो आज उम्मीद है कि जैकी वाकई चला जाएगा। उसके बाद आज मैंने गाँव में जाना। उसके बाद हम बात करते हैं अपने बंटी और चिंकू की तरफ। आओ भाई, दाना पानी हमने डाल दिया है। आपको पता था बड़े नाउटी हैं। ये देखो, ये चिंकू है, ये बंटी है। दोनों भाईजान हाथ ही लगाने देते माशाल्लाह से। मैं देखता हूँ अंडे वगैरह। आज माशाल्लाह से बड़े ही प्यारे कबूतर मेरे हैं। कबूतर के बाद में आ गई ये चेक करो माशाल्लाह से, बिल्कुल जैसे बैठे हैं। आज बिल्कुल फिट बैठे हैं। तो आज ये कबूतर बिल्कुल जैसे हैं। तो अब आज बजीज की तरफ चलते हैं। बजीज की आज मैं खुद वीडियो बनाता हूँ, खुद कैमरा करता हूँ कि इन्हें वाकई अंडे वगैरह दे तो नहीं दिए, क्योंकि मुझे भी इस चीज़ का बड़ा बेसब्री से इंतज़ार है। ओए माशाल्लाह से माशाल्लाह, एक अंडा उतरा पड़ा है मल्ले से, एक अंडा उतरा पड़ा है। ये देखो, वाह माशाल्लाह माशा। अब इनको तू सही तो देखता है। ओ यार, इधर कैसे नज़र आएगा? नहीं, इधर अंडा नहीं है, इधर अंडा नहीं है। माशाल्लाह माशा, बड़ी खुशी वाली बात है। इनकी तरफ देखते हैं, इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है। और भाईजान इधर अंडा है माशाल्लाह से। बजीज ने अंडे दे दिए, मतलब कि अन के लिए बच्चे भी देंगे। आज बड़ी खुशी वाली बात है कि मैंने बाई चांस चेक किया है, इन्होंने आज ही इन्होंने अंडा उतारा। इसे हम मज़ीद हमें तंग नहीं करते, क्योंकि अब अंडे उतारने लगे हैं। ज़्यादा तंग करेंगे तो ये अंडे अपने अंडों पर बैठेंगे नहीं, तो ज़्यादा हम दूर हो जाते हैं। और इनको दाना पानी डाल दिया। आज इनके लिए मैं मकई लेकर आऊँगा। तो अब चलते हैं माशाल्लाह। जिस चीज़ का मुझे दूसरा बेसब्री से इंतज़ार है वो है तो तेल कब अपना मैं ब्रीडिंग करेंगे, इनका बड़ा इंतज़ार कर रहा हूँ। अब ये देखो, आप माशाल्लाह नई चुटकी है वो भी जैसे हो गई है। और जो रानी तो रानी राधे साहब जैसे हो गई है। अभी जान को लिफ्ट नहीं करा रही, लेकिन उम्मीद है कि करा देगी, थोड़ा टाइम लेगी। ये देखो, ये सारे बैठे हैं। ये देखो माशाल्लाह से माँ, देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। ये जोड़ा वाकई प्यारा लग रहा है। ये चुटकी बैठी, चुटकी यार जान को कोई लिफ्ट नहीं करा रही। जान बेचारी इस अकेला फिर रहा है। थोड़ा मौसम मज़ीद तब्दील हो जाए तो इनको मैं कोई ब्रीडिंग वगैरह के कोई फार्मूला वगैरह अप्लाई करूँगा इंशाल्लाह। फिर ये बच्चे देने अंडे देना स्टार्ट कर देंगे, फिर बच्चे देंगे। और बिल्कुल जैसे बैठे दाना पानी ये इनको डाल दिया, ये चक्कर है। अब बात करते हैं भाईजान, ये आज गुड न्यूज़ है कि बजीज ने अंडे दे दिए माशाल्लाह से। अब बजीज ज़्यादा करीब नहीं जाना क्योंकि डर जाते हैं। तो जो राजा और रानी है ना, वो इस बॉक्स में वो बैठना स्टार्ट होने कर दिया है, इस बॉक्स में। अब बात करते हैं अपने कबूतरों की। यार एक बात बता दूं, जो मेरा ये वाला कबूतर है ना, ये वाला, इन्होंने एक अंडा बाहर निकाल लिया है। इससे ये देखिए अंडा बाहर पड़ा, ये देखो। क्योंकि असल में हम करीब जाते हैं, ये कबूतर आगे भागते छागते हैं तो अंडे टूट जाते हैं, इसलिए ये देखो क्या किया है। अच्छा ये कबूतर है, ये देखो माशाल्लाह, ये बैठा है, एक लक्की बैठा है, एक ये नर जो लेकर आए थे। ये माशाल्लाह इसराइली नर है जो मेरे पास पहले थे। इसकी मादा को बिल्ली ने खा गई, इस बच्चे को भी बिल्ली खा गई है। तो ये सारे कबूतर माशाल्लाह में सारे बैठे हैं, ये चेक कर लो।
तो ये सारे आज इनको मैंने बाहर इसलिए नहीं निकाला क्योंकि आज रात को लाइट थी नहीं हमारे एरिया में, तो इस वजह से ना तो कोई मतलब ना नींद देर से खुली तो कबूतरों को दाना पानी डाल तो दिया सो सुबह, लेकिन आज खोला नहीं है। इंशाल्लाह फिर आज कल खोलेंगे, कल संडे है इंशाल्लाह। ये चेक कर माँ, सारे कबूतर मेरे जैसे हैं, ये देखो सारे अपीली बैठे एक दूसरे को मार रहे हैं। तो ये देखें, अब इनको मैं ज़्यादा करीब नहीं जाता क्योंकि अंडे को तोड़ देंगे। दूसरा मैंने प्लान ये है कि दूसरा केज ले आता हूँ, कबूतरों को अलग अलग करता हूँ, सारे कबूतर मेरे अलग अलग रहेंगे। तो अब मैंने ना किसी के घर से जाकर ना मैंने वो लेकर आने हैं, लव लेकर आऊँगा। जैसे पहले जो लव जोड़ा था वो बड़ा कमाल का लव जोड़ जो मल्ले के ने उड़ा दिए हैं। तो माशाल्लाह जी बड़ी खुशी वाली बात है कि हमारे बजीज ने अंडे देना स्टार्ट कर दिए, आप इनके घर में भी बच्चे आएंगे, बड़ी बड़ी खुशी वाली बात है। तो आज का व्लॉग मेरे से नहीं था, बाकी इनको अभी मैं ये बच्चे ये ब्रीडिंग फिलहाल नहीं करेंगे, चिंकू और बंटी फिर ब्रीडिंग नहीं करनी है इन्होंने, मुझे लग रहा है, क्योंकि अभी ये बच्चे हैं, इनको थोड़ा टाइम चाहिए। तो अभी इनको मैं चेक कराने इनसे मेल कौन सा फीमेल कौन सा है। बाकी कुटेल अगली बार इनको कुटेल क्या है, इन्होंने भी ब्रीडिंग करनी है, पता नहीं कब तक करते हैं ये पता नहीं है मुझे। तो ये देखो माशाल्लाह से राजा और रानी इस बॉक्स में बैठ रहे हैं, और जो जियान है ना इनके साथ ये देखो इसके साथ जोड़ी बनाने की कोशिश कर रहा है चुटकी के साथ, लेकिन चुटकी लिफ्ट नहीं करा रही, करा देगी कोई मसला नहीं है भाई। तो अगर आप हमारा डेली बेसिस व्लॉग अच्छा लगता है तो मेरे चैनल AR पेट ज़ू को लाजमन सब्सक्राइब और लाइक कर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़। और हमारे मिनी ज़ू में इंशाल्लाह नए बच्चों की भरमार होने वाली, कबूतरों की तरफ से भी, बजीर की तरफ से, कोकटेल की तरफ से भी, और एक बार बता दूं, मैंने वाइट कोकटेल भी लेकर आने के इंशाल्लाह, तो वो भी लेकर आऊँगा, इनके साथ वाइट कोकटेल छोड़ूंगा वो इंशाल्लाह, वो जकम तक लेकर आ जाऊँगा। आज तारीख क्या है 8/27 है, तो इंशाल्लाह जकम तक आ जाएंगे। जैसे सैलरी वगैरह मेरी आएगी तो मैं ले आऊँगा इंशाल्लाह, वाइट और लव बर्ड भी साथ आ जाएंगे। अगर आप हमारा डेली बेसिस व्लॉग अच्छा लगता है मेरे चैनल AR पेट ज़ू को लाजमन सब्सक्राइब और लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।